बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये आपको मैं शार्प का माइक्रोवेव मॉडल R-21 ATP 1000 वाट का दिखा रहा हूँ। और मैं जब इसको स्टार्ट करूँगा तो आपको मैं करंट चेक करने का तरीका दिखाऊँगा, जो कि ये मैंने क्लैंप मीटर लगाया हुआ है जो अभी 0 एम्पेयर बता रहा है। और जैसे ही मैं कमांड दूंगा तो ये आपको करंट दिखाएगा। बेसिकली ये आपको दिखा रहा है कि कितना करंट टोटल ड्रा कर रहा है।